एवरीवन। हाय एवरीवन। आज हम रिव्यू करेंगे बेबी रब का। दिस इज विक्स बेबी रब। एक नॉर्मल विक्स आता है, विक्स ऑइंटमेंट, जो कि हम बड़े यूज़ करते हैं, लेकिन बच्चों के लिए कुछ नहीं था, तो बच्चों के लिए एक नया लॉन्च हुआ है बेबी रब। इसका प्राइस है 89 रुपीज़ और इसकी क्वांटिटी है 25 ml। बाहर से कार्डबोर्ड पैकेजिंग कुछ ऐसे दिखती है, पिंक प्लस ब्लू पैकेजिंग है और अंदर से एक छोटा सा टब है ऐसा। अगर हम बात करें इसकी इफेक्टिवनेस की, 110% इफेक्टिव है। ऐसा नहीं है कि अगर ये माइल्ड है, अगर ये उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है तो इफेक्टिव नहीं है। बिल्कुल इफेक्टिव है। मतलब जब भी इस शैतान बेबी को खांसी जुकाम होता है, कुछ भी होता है, तो आई हैव ओनली वन सोल्यूशन। एक तो मेडिसिन देना, सेकेंडली जो ब्लॉक नोज है तो आई अप्लाई दिस बेबी रब नोज पे, चेस्ट पे एंड बैक पे, एंड पूरी रात ही फील सो रिलीव। मतलब बिल्कुल नोज ब्लॉक नहीं रहता है, आराम से बच्चा सांस ले पाता है, कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। बस आपको एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर बच्चे की स्किन पे कहीं रैशेस हुए हैं या चोट लगी है, उसके ऊपर आप ये अप्लाई ना करें, क्योंकि बहुत पेनफुल होगा बच्चे के लिए। तो ये था हमारा रिव्यू ऑन दिस बेबी रब। मैं हाईली रेकमेंड करूँगी सब उन मदर्स एंड फादर्स को जो अपने बच्चों को लेके, बच्चों के उस ब्लॉक नोज को लेके बहुत परेशान हैं। बहुत यूज़फुल चीज़ बनाई है विक्स ने, ज़रूर अपने घर में रखना चाहिए ये बेबी रब, है ना? अच्छा है ना? चलो बाय कर दो, किश कर दो, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट। टिल नेक्स्ट टाइम, बाय।